बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर अभी अभी एक खबर आई है कि प्रयागराज जाने वाली ट्रेन जो कि प्लेटफॉर्म नंबर 16 पर आने वाली थी और उसके आने से पहले ही लोगों में भगदड़ मच गई और इस भगदड़ में 15 लोगों की जान चली गई है। तो आइए आपको दिखाते हैं, सीधा लेके चलते हैं नई दिल्ली रेलवे स्टेशन कि वहाँ पर क्या हाल रहा और ये भगदड़ कैसे मची। आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से लोगों का हुजूम उमड़ा पड़ा है, तो ये दुर्घटना का कारण ही बन सकता है केवल। तो दोस्तों, देखा आपने कि कितनी भारी मात्रा में लोग नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर मौजूद थे और इस भगदड़ का कारण बने। तो सरकार को एक उचित कदम उठाना चाहिए।